हेलो फ्रेंड्स, आज हम आप लोगों के समक्ष ऐसा काढ़ा बनाने के बारे में बताने जा रहे हैं जो कफ संबंधी विभिन्न रोगों में उपयोगी होगा। जैसे गला सूखना, गले में दर्द होना, गले में खिंचाव होना और खांसी, जुखाम आदि विभिन्न कफ रोगों में ये अत्यंत गुणकारी साबित होगा। ये परीक्षित औषधि है। ये परीक्षित न कहा जाए बल्कि बहुपरीक्षित कहा जाए तो अति उत्तम होगा, कारण कि ये कई बार इसका परीक्षण किया जा चुका है और ये सफल सिद्ध हुआ है। लगभग 99% इसमें कोरोना के पेशेंट्स पर भी सफलता मिली है। तो इसमें अब हम आपको इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में, इसके घटक के बारे में बताने जा रहे हैं। ये पहला घटक इसका है अदरक। इसमें हम अदरक का प्रयोग, सर्वप्रथम अदरक लेते हैं। और अदरक का गुण तो आप जानते ही हैं कि ये वातनाशक, कफनाशक और मेदनाशक यानी चर्बी को कम करता है। ये इसका सबसे बहुत प्रमुख गुण है। और नंबर 2, ये आप काली मिर्च जो देख रहे हैं, ये सबसे उत्तम कफ रोग में गुणकारी होता है। गले में कफ जम जाना और छाती में कफ जम जाना, गले में किसी प्रकार का संक्रमण हो या फेफड़े में किसी प्रकार का संक्रमण हो, ऐसे में काली मिर्च का अत्यंत उत्तम उपयोग देखा गया है और ये परीक्षित भी है। इसके अलावा तीसरा हम जो घटक लेते हैं वो है हल्दी। हल्दी पाउडर जो है, ये यदि आप देख रहे हैं हल्दी पाउडर, ये एंटीबायोटिक होता है, एंटीसेप्टिक होता है। अतः ये लगभग ये सेप्टिक संबंधी, ये एंटीफंगल भी होता है। इसलिए ये जो है आप बेहिचक इसका प्रयोग कर सकते हैं। हम लगभग जितना काढ़ा बताए हैं और आगे भी बताएंगे, उसमें आपको ये हल्दी जो है ये प्रमुख होता है। तो ये इसका सबसे प्रमुख गुण है कि ये एंटीबायोटिक, एंटीसेप्टिक, एंटीफंगल, ये काला फंगस रोग में भी ये बहुत उत्तम गुणकारी है। इसके अलावा अब हम बताएंगे आपको ये चौथा घटक इसका अजवाइन है। अजवाइन जो है ये उत्तम वातनाशक है, कफनाशक है और इसका थोड़ा सा इसमें पित्त को तीव्र करता है, लेकिन पित्त को तीव्र करना कोई गलत बात नहीं है। पित्त को तीव्र करना अच्छी बात है। बिना पित्त तीव्र हुए आपका अन्न जो है वो पचेगा नहीं, आपकी अग्नि जो है मंद रहेगी, वो तीव्र नहीं हो पाएगी। इसलिए ये भी गुण अच्छा है। इसके अलावा हम पाँचवें तत्व पर जाते हैं। पांचवा घटक इसका जो है वो है बड़ी इलायची। बड़ी इलायची हम इसलिए इसमें डालते हैं कि ये जो है हर इंग्रेडिएंट्स की, हर घटकों के अत्यंत उष्णता को ये समन करता है। ये हृदय रोग नाशक है, इसलिए हम इसका विशेष प्रयोग करते हैं। ये पित्त शामक होता है, ये हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है, इसका ये प्रमुख गुण है। इसके अलावा हम चलते हैं, ये आपका छठवां तत्व जो है या छठवां घटक जो है आपका, ये आपका दालचीनी। दालचीनी जो है ये जोड़नाशक और जोड़ दर्द नाशक, यानी आपके किसी भी जॉइंट में अगर दर्द है तो वो उसको समाप्त करता है। बहुत उत्तम गुणकारी होता है जोड़ दर्द में। और दालचीनी का प्रयोग हम ये आपका हाई ब्लड प्रेशर जो होता है, उच्च रक्तचाप जिसे आप कहते हैं, उसमें इसका बहुत अच्छा प्रयोग होता है। इसके चूर्ण का आप काढ़ा बना के सेवन करें तो इस हाई ब्लड प्रेशर में इसका बहुत अच्छा उपयोग होता है। इसलिए हम इसको इसमें डालते हैं ताकि चाहे डायबिटिक पेशेंट हो या हाई ब्लड प्रेशर का पेशेंट हो, कोई भी इस काढ़े को पी सकता है, XYZ। और इसके बाद हम ये लेते हैं आपका सातवां घटक जो है, ये है आपका
लौंग। लौंग जो है ये उत्तम कफनाशक, वातनाशक और ये पित्त को भी समन करता है। और इसके अलावा हम आपका ये 8वां घटक जो हम लेते हैं ये है इलायची, छोटी इलायची। छोटी इलायची जो है ये भी पित्त शामक और ये रक्त पित्त को शांत करता है। ये हृदय रोग के लिए अत्यंत गुणकारी होता है। हृदय की कार्यविधि को ये संतुलित करता है और इसका प्रमुख गुण जो है ये हाई ब्लड प्रेशर यानी उच्च रक्तचाप को ये संतुलित करता है, इसकी विशेषता है। ये हमारे ये जो 8 घटक हैं ये प्रमुख घटक हैं। अब इसमें हम ये दिखाते हैं आपको, जैसे आपको 1 कप बनाना है तो इसमें से आप थोड़ा सा अदरक लेंगे। 1 कप काढ़ा अगर बनाते हैं एक व्यक्ति के लिए तो आप केवल इतना भाग लेंगे। 1 कप के लिए मात्र इतना भाग आप लेंगे। ये भाग आपका है, ये पार्ट है, इतना ही लेंगे। 1 कप के लिए इतना पर्याप्त होगा। लौंग इसमें आप 4 दाने, कम से कम 4-5 दाने लौंग आप डालेंगे। वो ये काली मिर्च आप 4-5 दाने डाल देंगे इसमें। और हल्दी पाउडर 1 कप के लिए लगभग 1/4 चम्मच, इतना, 1/4 क्या 1/5 चम्मच डालिए 1 कप के लिए मात्र। और फिर आप देखेंगे ये अजवाइन जो है इसको ये भी 1/4 चम्मच रहेगा 1 कप के लिए। और ये बड़ी इलायची जो आप देख रहे हैं इसका कम से कम आप 10 दाना, 8 दाना 10 दाना लगभग आप डालेंगे 1 कप के लिए, ये पर्याप्त होगा। और 1 कप के लिए कम से कम 2 लौंग आप, ये बड़ी सी लौंग 2 लौंग 1 कप में डालेंगे। और एक छोटी इलायची जो है अगर बड़ा दाना है तो इसका 1 पूरा बड़ी इलायची आप डाल देंगे। इसके अलावा आप देख रहे हैं ये है दालचीनी। इसको 1 कप में कम से कम आप इतना 2 डली इसकी तो आप अवश्य डालेंगे। इसका भी बड़ा अच्छा वर्क है। तो इतना अगर आप डालते हैं तो इसका बड़ा अच्छा वर्क होगा। और इसको हाँ काढ़ा आप इसको एक खरल में आप इसको क्रश करिए, कुचल के सबको महीन कर लीजिए। ज़्यादा महीन पाउडर ना हो, दरदरा चूर्ण बना लीजिए। और इसके बाद आप 1 गिलास पानी में जो मैं बताया हूँ इतना सामान, इतना इंग्रेडिएंट आप डालेंगे तो उसको 1 गिलास पानी में आप पकाइए। 1 गिलास पानी में पकाइए, आधा गिलास से कम रह जाए जब, ये आप देख रहे हैं जैसे आप इतना ये दालचीनी इतना हो गया आपका, ये अदरक इतना हो गया, इसमें 4-5 दाना काली मिर्च हो गया, ये हो गया। इसमें आप थोड़ी सी हल्दी मिला लिए, इतना लगभग इतनी आप हल्दी मिला लिए, इतनी आप अजवाइन मिला लिए। और इसमें से आप बड़ी इलायची का दाना आप कम से कम 10 दाने, लगभग इतना दाना आप मिला लिए, लगभग 10 दाने। और इसमें 2 लौंग आप डाल दीजिए, 2 लौंग और 1 दाना ये छोटी इलायची 1 दाना डाल दीजिए। बड़ा दाना है तो 1 दाना आप डाल दीजिए। ये आपका हो गया। तो अभी आपके 8 सामान ये हो गए। इसको आप छोटी खरल में इसको आप क्रश करिए, खूब क्रश करिए, ये दरदरा चूर्ण हो जाए। और तब आप 1 गिलास पानी में डालिए और उसको खूब बॉईल कीजिए, खूब उबालिए। और जब वो लगभग आधा गिलास से कम रह जाए तो आप उसको उतार लीजिए। उसमें आप 1 चम्मच शहद डालिए। ये हम पतंजलि का शहद लिए हैं, ये बहुत उत्तम शहद है। हमने इसको कई बार प्रयोग किया, हम यही प्रयोग करते हैं, तो इसका अच्छा रिस्पांस हमें मिला है, इसलिए हम बता रहे हैं। अगर आप शहद आपको सुलभ नहीं है मौके पर तो आप इसमें गुड़ डाल सकते हैं। गुड़ का भी उपयोग हमने देखा है, बहुत उत्तम उपयोग हुआ है। इस तरह इसका उपयोग अगर आप करेंगे तो आप कोरोना जैसी महामारी जो आप इस समय देख रहे हैं प्रचलित है, वो उसमें भी इसका 99% लाभ हमने देखा है। कई जगह हमने इसका प्रयोग कराया है
और इसका उत्तम निष्कर्ष निकला है। इसलिए हम ये काढ़ा आप लोगों के समक्ष आज प्रस्तुत किए हैं। और अब हम ये चाहते हैं कि आपको अगर ये लाइक हो, हमारा वीडियो पसंद हो, तो आप इसको लाइक और सब्सक्राइब करें, और ताकि हम आगे आपको अगले वीडियो में और कुछ अच्छी चीज़ों के बारे में बताएं। धन्यवाद।